हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल रियल टर्म में। यहाँ हम लेकर आते हैं रियल वीडियोस, रियल इन्फॉर्मेशन, रियल प्रोडक्ट और रियल एंटरटेनमेंट भी, ताकि आप तक सही और सटीक जानकारियाँ पहुँच सकें। आज के वीडियो में मैं अनबॉक्स करूँगा। मैंने एक फ़्लिपकार्ट से यूएसबी केबल मंगाया हुआ है, डेटा केबल, और इसकी कॉस्ट मुझे 149 पड़ी है। ये ऑफ़र पीरियड में मैंने लिया हुआ है, और अगर इसका आप रेगुलर प्राइस में जाएंगे तो 279 पड़ेगा आसपास। और इसमें 2 साल की वारंटी है, और ये काफ़ी फ़ास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, 2.4 एम्पियर। और इसकी डेटा केबल का लेंथ है 1.5 मीटर, ये काफ़ी लॉन्ग है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं हम लोग और देखते हैं कि कैसा केबल है ये। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और रेड और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं, ताकि आपको हमारी नई वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। ये डेटा केबल है जो मैंने यहाँ पे एड्रेस से हाइड किया हुआ है। ये वो प्रोडक्ट है गाइस, और देखिए इसका एमआरपी जो यहाँ पे लिखा हुआ है 149। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं हम लोग। काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग की गई है गाइस इसकी। और ये है वो यूएसबी केबल। देखिए ये बोट का यूएसबी केबल है। 2.4 एम्पियर सपोर्ट करता है ये, फास्ट चार्जिंग। 1.5 इसकी मीटर है वायर का लेंथ है, और 2 साल की वारंटी है, आप देख सकते हैं। और ये केबल कुछ इस प्रकार का दिखता है। देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है डेटा सिंक्रोनाइजेशन 2.4 रैपिड चार्जिंग। इसमें सबसे अच्छी बात है, इसमें 2 साल की वारंटी है। तो चलिए मैं इसे काट लेता हूँ। खुलना तो यहीं से चाहिए गाइस। इसका बीच का लेयर, इसके यहाँ से काट लेता हूँ गाइस। एक्चुअली ना यहाँ से इसकी थी।
ये लेयर मिल गई गाइस, ये लेयर है वो। वीडियो को पॉज कर मैं वीडियो को पॉज करता हूँ थोड़ी देर और इसे मैं खोल लेता हूँ ताकि टाइम वेस्ट ना हो। ये रहा गाइस वो डेटा केबल, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग इसकी की गई है। मेरे पसीने छूट गए इसे निकालने में। काफ़ी स्ट्रॉन्ग पैकिंग है इसकी। नायलॉन का ये वायर, ये है वह यूएसबी केबल, नायलॉन का वायर है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। देख रहे किस तरह से चमक रहा है। चलिए खोल देता हूँ इसको मैं। ये है वो यूएसबी। काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये इसका पिन जो है, थैंक यू गाइस हमारी वीडियोस को देखने के लिए। और ये मैं ट्राई करता हूँ इसे और शायद ये सपोर्ट चार्ज करे। तो थैंक यू हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक और कमेंट जरूर कीजिए ताकि हम नई वीडियो और अच्छे से डाल सके, आपके लिए नई जानकारियाँ लेकर आ सके। तो थैंक यू गाइस।